आज हम बनाने जा रहे कोरोना स्पेशल काढ़ा। इस काढ़े का सेवन करने से कोरोना होगा दूर। इसके लिए आधा लीटर पानी उबलने के लिए रखिए। उसमें अड़ूसा के पत्ते, तुलसी, अजवाइन का पत्ता ना मिले तो आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। 1 चुटकी हल्दी, काली मिर्ची पाउडर, दालचीनी, लौंग, गिलोय पाउडर, सौंफ, कलौंजी, सौंठ, 5 मिनट तक उबालिए। अगर आपको मीठा चाहिए तो आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। मैं इधर गुड़ का चाशनी डाल रही हूँ। अभी 2 मिनट काढ़े को उबालिए। अब आप देख सकते हैं पानी उबल के आधा हो चुका है। अब आप गैस ऑफ करके आधे से भी कम कॉफ़ी पाउडर डाल के छान कर पी सकते हैं। रोज़ रात को इसे सेवन करने से आप खांसी, ज़ुकाम, आस्थमा से बच सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए।